हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ एक होम रेमेडी है जो कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत अच्छी है। ये जो हम बचपन में खाते होते थे, ये है बटनी सेवियाँ जो हम घर में बटते होते थे। ये व्हीट की बनी हुई हैं जो मार्केट में अब इजीली अवेलेबल हैं। पंसारी की शॉप से मैं लेके आई हूँ। तो इसकी रेसिपी चलिए शुरू करते हैं। पहले हम रोस्ट करने के लिए पैन में काऊ का घी लेंगे। अब इसमें सेवियों को रोस्ट करेंगे, ब्राउन करेंगे। हमारे दो तरह की सेवियां बनाएंगे, एक दूध वाली और एक पानी वाली। जो पानी वाली है वो कफ एंड कोल्ड के लिए है। इसको हम रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए, अभी ये जो है ब्राउन हो चुकी है। इसको 5-6 मिनट लगे भूनने के लिए। ये मैं पानी वाली बनाऊंगी और ये बनाऊंगी मैं दूध के लिए, जो मैंने अलग से निकाल के रख ली है। जिसको भी आपके घर में कोल्ड कफ है, ये बेस्ट रेमेडी है। आप पहले इसको भूनें और बीच में पानी डाल दें और जिसको भी दें उसको कहें कि खाते खाते इसकी स्टीम लें और इसको साथ में खाए भी। इससे कोल्ड एंड कफ में जिनका नाक भी बंद हो जाता है उसके लिए बहुत अच्छा है। और ये मैं देसी खांड डाल रही हूँ मीठे के लिए। अब हम इसको बॉईल करेंगे सॉफ्ट होने तक। ये देखिए, गर्मा गर्म हमारी सेवियां जो है, जो मैं पानी में बनाई हैं, वो रेडी हैं। तो आप अपने घर में भी ट्राई कीजिए, खाइए। ये बहुत ही पुरानी रेसिपी है जो हम बचपन में खाते होते थे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। अब उसी कढ़ाई में मैं बना रही हूँ दूध वाली सेवियाँ। ये हम बचपन में बहुत खाते होते थे। तो अब सर्दियाँ आ गई हैं तो अब हम फिर बनाने जा रहे हैं इसको। मैं भी इसको बहुत सालों बाद खाने जा रही हूँ। तो अब मैंने ये दूध लिया है। दूध में मैंने 1 पिंच जो है इलायची पाउडर लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी सेवियाँ। जो मैंने पानी वाली सेवियाँ बनाई थी उसको बनने में 15 मिनट लगे थे, 15 से 20 मिनट। तो अब हम इसको भी बॉयल होने के बाद इसको भी सिम पर पकने देंगे जब तक ये अच्छे से फूल नहीं जाती और सॉफ्ट नहीं हो जाती। अब हम इसमें डाल देंगे देसी खांड। और बादाम। तो ये हमारी घर की बटी हुई सेवियाँ बनके रेडी हैं। आप भी अपने घर में बनाइए और एंजॉय करिए विंटर्स को। थैंक यू।